अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, क्राइम रिपोर्टर आसिफ अली खान की रिपोर्ट और आप देख रहे हैं ग्लोबल न्यूज 24। मध्य प्रदेश और राजस्थान से एक अफसोसनाक खबर। जहरीला खांसी का शरबत पीने के बाद कम से कम 12 मासूम बच्चों ने अपनी जान गंवा दी। ये वाकया पूरे मुल्क में तशवीश का बायस बन गया है। माहिरीन जराये के मुताबिक इन बच्चों ने कोल्ड्रिफ नामी कफ सिरप इस्तेमाल किया, जिसके बाद उनकी तबीयत अचानक बिगड़ गई। इब्तिदाई जांच में पता चला है कि इस शरबत में डायथिलीन ग्लाइकॉल यानी जहरीला केमिकल मौजूद था, जो गुर्दों को नाकाम बना देता है। यही केमिकल 2020 में गैम्बिया और उज़्बेकिस्तान में भी कई बच्चों की हलाकत का सबब बना था। मध्य प्रदेश हुकूमत ने फौरी एक्शन लेते हुए कोल्ड्रिफ शरबत पर मुकम्मल पाबंदी लगा दी है और कंपनी के खिलाफ फौजदारी मुकदमा दर्ज कर लिया गया है। सेहत के वजीर ने मीडिया से गुफ्तगू में कहा, इस जुर्म में मुलव्विस किसी को नहीं बख्शा जाएगा। बच्चों की जान के साथ खेलने वालों को सख्त सजा मिलेगी। मरकजी वजारत सेहत ने तस्दीक की है कि नमूनों में DEG की मिकदार मंजूर शुदा हद से कई गुना ज्यादा थी। ये जहरीला मादा इंसानी जिस्म में दाखिल होकर गुर्दों और जिगर को नुकसान पहुंचाता है और बच्चों के जिस्म में इसके असरात ज्यादा खतरनाक होते हैं। कौमी इंसानी हकूक कमीशन NHRC ने मध्य प्रदेश, राजस्थान और उत्तर प्रदेश की हुकूमतों को नोटिस जारी करते हुए तफसीली रिपोर्ट तलब की है। दूसरी जानिब तेलंगाना और केरला में खांसी के शरबत की फरोख्त पर सख्त निगरानी शुरू कर दी गई है। माहिरीन सेहत वालिदैन से अपील कर रहे हैं कि वो बच्चों को कोई भी दवा डॉक्टर की इजाजत के बगैर ना दें। ये सानेहा एक बार फिर हमारे मुल्क के अद्वियाती निजाम, निगरानी और मियार पर संगीन सवाल खड़ा करता है। जी बिल्कुल, देश और दुनिया की खबरों के लिए ग्लोबल न्यूज को सब्सक्राइब जरूर करें।